हेलो गाइस, आज जो टॉपिक है सोते टाइम दांत कसना यानी टीथ ग्राइंडिंग क्यों होती है। सोते वक्त दांत कसना, ग्राइंड करना आपको पता भी नहीं चलता, इसको इग्नोर ना करें। इसके रीजंस हैं स्ट्रेस, एंजाइटी, स्लीप डिसऑर्डर, कैफीन ज्यादा, टीथ अलाइनमेंट इश्यू, ब्रेन ओवर एक्टिविटी। अगर इसके साथ में जाओ पेन हो रहा है, हेडेक हो रहा है, टीथ डैमेज है, तब आप क्या करें, स्ट्रेस कंट्रोल करें, प्रॉपर स्लीप लें, सोने से पहले रिलैक्स करें। एंड अगर प्रॉब्लम डेली हो रही है तो डेंटिस्ट से जरूर चेकअप करवाएं। डेली हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब